आइए अब मंदिर परिसर में चलते हैं ये मंदिर का मुख्य द्वार है हम पूर्व दिशा से प्रवेश कर रहे हैं बोलिए जय सियाराम और घंटा बजाइए सामने श्री रामलला का मुख्य मंदिर दिख रहा है इससे पहले पूरे मंदिर परिसर को देख लेते हैं ये परकोटे का गलियारा है 732 मीटर लंबा और 4 मीटर चौड़ा ये रामलला का परिक्रमा पथ भी है अब मुख्य मंदिर में चलते हैं हम मंदिर पहुंच चुके हैं सिंह द्वार पर यहाँ से सीधा देखिए आपको गर्भगृह के बाहर की झलक दिख रही होगी इस मंदिर के सभी स्तंभ और आकृतिया राजस्थान से लाए गुलाबी पत्थर के बने हैं भगवान का स्मरण करते हुए घंटा बजाइए अब आगे बढ़ते हैं से आगे पांच मंडप हैं। सबसे पहले नृत्य मंडप यह भजन कीर्तन के लिए बनाया गया है इसके आगे रंग मंडप से होते हुए आप गुड़ मंडप में पहुंचेंगे गुड़ मंडप की बाई ओर कीर्तन मंडप बनाया गया है गुड़ मंडप से दाई ओर देखिए यह प्रार्थना मंडप है आप गुड़ मंडप तक ही जा सकते हैं सामने गर्भगृह दिख रहा था लीजिए गर्भगृह के कपाट खुल गए साक्षात राम लला विराजमान है दर्शन कीजिए श्री राम लला को पुष्प अर्पित कीजिए प्रसाद चढ़ाइए और अब श्री राम ज्योति जलाइए रामचंद्र श्री रामचंद्र गृप मन हरण नवनील नीर सुन्दरम् पटपीतमानमुतरितरुचि सुचिनौमि जनक सुकारणम् कुण्डल तिलकचारुदार अङ्गविभूषणम् आचानभुज शरचापद सङ्ग्राम ौशलि कन्दन रघुनन्द आनन्द कन्द कौशल चन्द दशरथ नन्दन इति वदति तुलसीदास शङ्कर शेषमुनि वनरञ्जन मम हृदय कन्द जानत गौरी असी मसुरि हर सिगलि तलसी भवानि पूज्य पूर्णमुदीत मन मन्दो गौरी अनु तुलिहि हर सुर जय कहि मञ्जूल मङ्गल हरण <Sess> भवव